गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। देखो बर्तमान सकाळ हो जाइए आउटे एत सारा कुहुड़ी हो गलानी। देखो चारियाडे जो गछ अच्छी बहुत ही सुंदर देखा जाउछि। एटा होछि हम आईपी। चलन जीवा भितर को। काली राति रे हमें यही आईपी रे ही रहिथिलु। चलतु जीवा भितर को। देखंतु रूम केते भल अछि। देखंतु एठी रहउछि एटा हमर गोटे हॉल टे आ एपट साइड एटा होछि हम बेडरूम आ एटा गोटे छोट हॉल टे। एबे हमें फ्रेश हे सरलुन आ एबे हमें बाहरी छु। वर्तमान समस्त आसी सारलुन आ हम कार भी आसी गला एबे। एबे हमें बाहरी पूजा टिफिन कर दी बाहरी बो बुलिया पे। देखो तो व्यू कितने सुंदर है जी। एटा तुमुरी बंद एरिया रे जाउची। एटी रही बेलघर बोर्डटा। बेलघर को वर्तमान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट नहीं जाइए। बेलघर आसी आम ए पहुंची गलु। ब्रिटिश माने यहाँ को काठरे ही बनई थिले। यहाँ को काठ बंगला भी कहा जाए। बेलघर समुद्र पतन ठारू प्राय 2555 फुट ऊपर अवस्थित। बेलघर दृश्य सौंदर्य एवं वन्य जीवन विशेषता हाथी सहित परिपूर्ण। एथिरे कुटिया कांधा जनजाति बास करती। देखंतु एपटे रही हमर शाला गछ सब। देखो जगहटा बहुत ही सुंदर है। जदि आसुँचे नाइट हॉल करें बन फायर भी करें। और यहाँ रही काठ बंगला जोटा कि ब्रिटिश माने बनई थिले। देखो तो यार छात कांथ बाड़ सब किछि माटी बनिया। भितर भी जो चेयर सब पड़ी सब किछि काठरे बनिया। देखो तो छातटा भी देखो पूरा काठरे बनिया। देखो तो छातटा भी देखो पूरा काठरे बनिया। आपण जहाँ भी देखुछन सब किछि काठरे बनिया।
देखନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି ଆସୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଏଇଠି ବନଫେୟାର ରାତିରେ କରିପାରିବେ। ଆଉ ଏଇଠି ଚାରିପଟେ ବି ତାର ଅଛି ବସିବା ପାଇଁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଜାଗାଟା କେତେ ବଡ଼ ଜାଗାଟେ ଅଛି। ଆଉ ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଚାହିଁଲେ ଆଉ ଡେଭଲପ୍ କରିପାରିବ। ସେପଟ ସାଇଡ଼ରେ ରହିଛି ଗୋଟେ ଜଙ୍ଗଲ, ଯୋଉଠି ହରିଣ ଫରିଣ ବି ଅଛନ୍ତି।